Hi, I'm recording this video solutions for the Live Quiz 5. So there were 20 questions in the paper and there were 3 rounds. The first 7 questions were the rapid fire round, easy questions, and time given was like around 30 seconds less time. And the second round was a score builder round where average level questions were there. And then the last round was a mind-blowing round where more than one choice correct type of questions, a little difficult I would say. So let's start the first question, which is from the rapid fire round. So बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है. अगर आप देखेंगे डोमेन निकालनी है, स्क्वेयर रूट में एक्सप्रेशन है और डोमेन में ये एक्सप्रेशन ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होना चाहिए बिकॉज वी के नॉट हैव अ नेगेटिव नंबर इन साइड द स्क्वेयर रूट. दैट वॉज ओनली कॉन्सेप्ट इन दिस क्वेश्चन. सो दिस मीन्स दैट इफ आई मल्टीप्लाई विद माइनस साइन एक्स स्क्वेयर माइनस नाइन लेस देन इक्वल टू जीरो, इफ आई फैक्टराइज विद एक्सपीरियंस यू कैन स्ट्रेट अवे would have said that answer is between minus 3 and 3, right? It's solving using rational inequality concept hai jo Weaver method, you know, whatever integral Weaver method or method of intervals, ye aapka minus 3 to 3 aa gaya. That was a very fundamental question, I would say. Now this is the second question of the paper. Odd even check karna hai. Hum kya karte hai, x ki jagah minus x dalte hai, 2 to the power minus x minus 1 divided by 2 to the power minus x plus 1. I write, take this in reciprocal and take LCM. Same I'll do in denominator, typical step, you always do that, then take LCM, 2 to the power x will cancel from denominator and then take minus common. Now you can see this is what happened, this is your odd function because minus sign came out, x ke jagah minus bheja aapne aur minus sign bahar aake minus of fx ho gaya. So it's an odd function. So this is a question based on limits. So very straightforward question, limit x approaches 0 pe sin 8x by tan 5x. A template use karenge, main 8x se divide karunga, 8x se multiply karunga. Fir aise hi tan ke case mein bhi 5x hai, 5x se divide karunga, 5x se multiply karunga because we know that sin x by x 1 hota hai. So sin 8x by 8x 1 ko approach karega, ye bhi 1 ko approach karega, x se x cancel. So this limit is 8 by 5, right? So we'll go to fourth question. As x approaches 0, you can see, we'll check, don't start working out this indeterminate form unless you make sure it is indeterminate form. So I'm x ko 0 approach kar raha hun, numerator 1 ko approach kar raha hai, denominator 2 ko approach kar raha hai aur power minus 3 ko approach kar rahi hai. So half to the power minus 3 hai ye, right? So comes out to be 8 ho gaya ye. So we have to find discontinuities ke point nikalne for greatest integer of x minus 1. Interval kya hai? 0 to 3 hai. To agar graph bana sakte ho, greatest integer x ka graph hai, ya graph ke bhi ho jaya, graph se ekdam hota hai. Isko aapko 1 unit right pe shift karna hai. 1 unit right pe shift karne ka matlab hai, ye step yahan se shuru hoga, ye step yahan se aise ja raha hai. Ab dekhna 0 se shuru karna hai yahan se. Jahan bhi pen uthana padega discontinuity hai. 1 pe discontinuity pen uthana pada, 2 pe discontinuity pen uthana pada. और फिर यहाँ पे भी 3 पे भी डिस्कॉन्टिन्यूटी पेन उठाना पड़ा. 3 2 1, 3 पॉइंट और डिस्कॉन्टिन्यूटी हो गए क्योंकि हमें 3 तक जाना है, यहाँ से इस पॉइंट तक जाना है, हमें क्लोज इंटरवल है. और कहाँ शुरू करना है? यहाँ से शुरू करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक. देखो आप, कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए, यहाँ से शुरू करना है मुझे, यहाँ से शुरू करते पेन ही उठाना पड़ा मुझे. जीरो पे फंक्शन डिस्कॉन्टिन्यूस है, कॉन्टिनेंटल इंटरवल का कॉन्सेप्ट लगाना है. जीरो पे लेफ्ट से अप्रोच नहीं करेंगे, सिर्फ राइट से अप्रोच करते हैं क्योंकि इंटरवल मेरा 0 to 3 है. तो जीरो से मुझे जीरो के राइट से शुरू करना है, यहाँ से पेन ही उठाना पड़ा. 1 पे पेन उठाना पड़ा, फिर आप देखेंगे फिर यहाँ पेन उठाना पड़ा, फिर यहाँ पेन उठाना पड़ा, 3 जगह पेन उठाने पड़ रहे हैं. मैंने ऐसे एरो से दिखाया, देखो 3 जगह. सो 3 पॉइंट्स ऑफ डिस्कॉन्टिन्यूटी इन द इंटरवल 1 2 एंड 3, वो जीरो नहीं है, ध्यान रखना. विल गो टू सिक्स्थ क्वेश्चन. वी ऑलवेज राइट एक्स टू द पावर एक्स एस, हम इसको ऐसे लिखते हैं, ई टू द पावर एल एन लिख के एक्स टू द पावर एक्स, क्योंकि बेस में फंक्शन एक्स है तो आप उसको डिफरेंशिएट नहीं कर सकते. यू हैव टू राइट इट लाइक दिस, देन आई कैन राइट दिस एज ई टू द पावर एक्स एल एन एक्स. अब मुझे डेरिवेटिव निकालना है, आई टेक डेरिवेटिव एफ डैश एक्स, चेन रूल ई टू द पावर एफ एक्स का डेरिवेटिव है सेम एज ई टू द पावर एफ एक्स इन टू डेरिवेटिव ऑफ एक्स एल एन एक्स से मल्टीप्लाई करना है, यू नो द रूल ऐसे. एंड देन टू डिफरेंशिएट एक्स एल एन एक्स वी अप्लाई प्रोडक्ट रूल, डेरिवेटिव ऑफ एक्स इज 1 टेकिंग एल एन एक्स कॉन्स्टेंट, डेरिवेटिव ऑफ एल एन एक्स टेकिंग एक्स कॉन्स्टेंट इज दिस. सो 1 प्लस एल एन एक्स, वापस इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ एक्स टू द पावर एक्स, एक्स टू द पावर एक्स को मैंने ऐसे लिखा था, वापस इसको एक्स टू द पावर एक्स लिख लिया, तो ये आंसर आ गया. सेवन्थ क्वेश्चन में अगर आप देखोगे वाई
डेरिवेटिव लेना है इसका, लेकिन पहले वाई को सिंप्लीफाई कर सकते हैं, एक्स बेस सेम है, सारी पावर्स को ऐड करेंगे, पी माइनस एम प्लस एन माइनस पी, सारी पावर कैंसिल ही हो गई हैं, तो एक्स टू द पावर ज़ीरो फंक्शन है, वन है ये, तो थोड़ा घबरा के करेंगे तो नहीं होगा, ध्यान से देखेंगे, वन फंक्शन है, सॉरी वाई वन है, वाई फंक्शन है, डेरिवेटिव ज़ीरो हो गया, और हर वैल्यू के लिए वन है, कॉन्स्टेंट फंक्शन है, थ्री पे भी वन होगा, सेवन पे भी वन होगा, डेरिवेटिव ज़ीरो होगा, या हर वैल्यू के लिए ग्रेटर के लिए भी होगा, ये नहीं है। नो दिस वॉज द नाउ टेक मोर, इट विल टेक मोर टाइम, इट इज़ द स्कोर बिल्डर टाइप ऑफ क्वेश्चन है, थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा आपको क्वेश्चन ये एज़ कम्पेयर टू लास्ट सेवन क्वेश्चन वी हैव सॉल्व। तो इसमें आप देखेंगे, मैं थोड़ा सा अगर न्यूमरेटर डिनोमेटर को देखोगे तो मैं यहाँ पे इसको ऐसे कर सकता हूँ, ये साइन स्क्वायर एक्स है, पहले तो डिनोमेटर में से टू कॉमन ले लिया मैंने, बचा साइन स्क्वायर एक्स प्लस फोर साइन एक्स प्लस फोर, और न्यूमरेटर में को मैंने ऐसे लिखा साइन एक्स, साइन स्क्वायर एक्स प्लस फोर साइन एक्स प्लस फोर प्लस वन, तो ऐसे लिख लिया, सो दैट आई कैन स्प्लिट अबाउट दिस प्लस साइन इनटू टू पार्ट्स। तो ये पार्ट, ये जो फंक्शन मैंने निकाला है, ये फंक्शन सेम हो गया, देखो आप, तो मैंने स्प्लिट कर दिया अबाउट दिस प्लस साइन, इस प्लस साइन के अबाउट स्प्लिट करा, पहला पार्ट ये हाफ आ जाएगा, सेकंड पार्ट आएगा वन डिवाइडेड बाय टू, और इस ये परफेक्ट स्क्वायर है साइन एक्स प्लस टू का, तो ऐसे लिख के रेंज निकालना ईजी है। तो ये तो हम हाफ ऐड कर देंगे रेंज में, रेंज निकालनी है, इसकी रेंज निकाल लेते हैं, इसकी रेंज निकालने के लिए देखो साइन एक्स प्लस टू जो है, साइन एक्स किसके बीच में लाई करता है, साइन एक्स लाई करता है माइनस वन और वन के बीच में, टू ऐड कर दिया, साइन एक्स प्लस टू लाई करेगा माइनस वन और थ्री के बीच में, इसका रेसिप्रोकल, इसका स्क्वायर कर देंगे, राइट स्क्वायर कर देंगे, स्क्वायर फंक्शन में आपने देखा है तो लाई करेगा, इसका स्क्वायर नाइन हो जाएगा और ये ज़ीरो हो जाएगा, राइट क्योंकि अगर कोई भी एक्सप्रेशन जो है, ये एक्सप्रेशन है, अगर वन और थ्री के बीच में लाई करता है, समझो वन और थ्री के बीच में लाई करता है, तो उसका जो स्क्वायर होगा, ये स्क्वायर फंक्शन ये देखो, तो ये नाइन हो जाएगा यहाँ पे, और ये इस पे ये मत देखना, ये ज़ीरो से शुरू हो गया, ये सारी वैल्यूज देखनी यहाँ पे। अगर एक्स मैं कहना चाह रहा हूँ, एक्स अगर वन और थ्री के बीच में है तो उसका स्क्वायर ज़ीरो से लेकर नाइन के बीच में आएगा, अगर आप देखो स्क्वायर का, ये देखो यहाँ से, अगर एक्स वन और सॉरी वन और थ्री के बीच में था, सॉरी वन और थ्री के बीच में था, कोई नहीं, वो वन और थ्री के बीच में था, आई मिस दैट, तो जो उसका स्क्वायर आएगा वो वन और नाइन के बीच में आएगा, क्योंकि स्क्वायर करेंगे देखो उसका स्क्वायर वन और नाइन के बीच में आएगा। अब रेसिप्रोकल ले लेंगे इसका, तो वो साइन चेंज होके वन बाय नाइन है, वन और वन बाय नाइन के बीच में आएगा, राइट, फिर हमें टू से डिवाइड करना है, ये आ गया, और फिर हाफ ऐड करना है, तो इसकी रेंज आ गई यहाँ से, दिस इज़ 18, दिस इज़ वन प्लस नाइन एंड दिस इज़ वन, ये है, सो इट इज़ फाइव, यहाँ से आ रहा है फाइव बाय नाइन, मिनिमम वैल्यू है इसकी और मैक्सिमम वैल्यू वन है, फाइव बाय नाइन टू वन से आंसर आ गया। तो हमने और तरीके भी हो सकते करने के, हमने इसको हमने इस तरह से किया है साइन एक्स प्लस टू, मतलब ये एक्सप्रेशन था, इसको आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं कंपोजिशन बना के, कि एक्स क्या पहले मेरा किस में, साइन एक्स प्लस टू में, राइट, या साइन एक्स प्लस टू के, या फिर वो गया स्क्वायर फंक्शन में टू एक्स स्क्वायर में, राइट, फिर यहाँ से ये गया मेरा वन बाय एक्स रेसिप्रोकल फंक्शन में, रेसिप्रोकल करना है, तो ये भी एक तरीका होता है ये निकालने का, कंपोजिशन बना के ये ऐसे यहाँ पे ना, तो बात को यहाँ से x बिलोंग्स टू r करेंगे, ये थ्रो करेगा आउटपुट वन और थ्री के बीच में, साइन देखा ही था हमने साइन x प्लस टू वन, उसका स्क्वायर कर देंगे तो वन और नाइन आ जाएगा यहाँ से, वन और नाइन मतलब टू टू एटीन, टू से लेके एटीन तक स्क्वायर करना है, थ्री का स्क्वायर नाइन और वन का स्क्वायर वन और टू से मल्टीप्लाई करना है, ये आ गया। अब उसका रेसिप्रोकल लिया हमने, राइट, रेसिप्रोकल ले लिया तो फिर वही हाफ और वन बाई एटीन और हाफ हो गया, रेसिप्रोकल क्या हो गया वन बाई एटीन और हाफ, और फिर हमने लास्ट में हाफ और ऐड करना है। तो इस तरह से भी स्टेप बाय स्टेप कर सकते हैं, जो मैंने लिख के किया है वो मैंने इसे स्टेप बाय स्टेप किया है,
कि रे निकालनी है, कंपोजिशन में ब्रेक कर लिया और फिर एक एक करके देखा, एक्स बिलोंग्स टू आर, थ्रो किया, इसने ये आउटपुट दिया, टू एक्स पर ये आउटपुट देगा, रेसिप्रोकल करेंगे ये आउटपुट आएगा, बाद में हाफ ऐड करना है लास्ट स्टेप पे। ये हमने जिस तरह से ऐसे बना के किया, तो थोड़ा सा चैलेंजिंग क्वेश्चन था लिमिटेड टाइम के हिसाब से। और टोटल नंबर ऑफ पॉइंट्स और डिसकॉन्टिनिटीज ऑफ दिस फंक्शन, इसके डिसकॉन्टिनिटीज निकालने हैं। तो देखो मॉड फंक्शन, मॉड ऑफ एक्स माइनस वन ये ग्राफ है, ऑलवेज कॉन्टिन्यूस फंक्शन, नो ब्रेक। मॉड ऑफ एक्स माइनस टू ये ग्राफ है, टू यूनिट शिफ्ट कर दिया मॉड एक्स को, ये ग्राफ है। तो ये तो सारे कॉन्टिन्यूस फंक्शन है, कोई ब्रेक नहीं, कोई ब्रेक नहीं है, राइट। तो ये जो टेन एक्स डिसकॉन्टिन्यूस हो सकता है, अदरवाइज ये तो कोई डिसकॉन्टिन नहीं लेके आएगा। अब जीरो टू टेन एक्स का पाई बाय टू पर डिसकॉन्टिन्यूटी होती है, फिर अगली थ्री पाई बाय टू पर होती है, फिर अगली फाइव पाई बाय टू पर होगी। अब देखने कितनी लाई कर रहे हैं जीरो टू फोर में, तो ये मेरा कितना होगा, ये तो पता है मुझे 1.57 होता है, आइडिया लेना ये 3π/2 होगा, इसको 3 से मल्टीप्लाई करना है, समझ लो। तो ये हमारा अगर ऐसे देख लो बेशक यहाँ पे कि 3π कितना हो गया, 3 × 3.14/2 है, तो 9 point something हो जाएगा, राइट, 9.42/2, मोर देन 4 हो गया, ये ग्रेटर देन 4 है। तो ये इंटरवल से बाहर निकल गया, ये तो ऑफकोर्स बाहर होगा। तो एक ही पॉइंट आ रहा है इंटरवल में जिस पर फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस है, दैट इज x=π/2, सो ओनली 1 point ऑफ डिसकॉन्टिन्यूटी। बाकी इससे कोई फंग, ये तो कोई रोल ही नहीं प्ले कर रहा था ये वाला पार्ट। तो नाउ टेंथ क्वेश्चन है, जब भी ऐसे ग्रेटर से इंटीजर एक्स आएंगे तो हम क्या करते हैं, इसको ऐसे लिखते हैं। कई क्वेश्चन किए होंगे आपने, लिमिट निकालनी है, लेकिन मैं सबसे पहले वन ग्रेटर से इंटीजर वन बाय एक्स है, आई विल राइट इट एज एक्स माइनस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ, सॉरी, वन बाय एक्स माइनस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ वन बाय एक्स, ऐसे लिखना है हर एक को। देन 4x माइनस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ 4x, इस फॉर्म में लिख लिया, लिमिट तभी वर्कआउट कर पाएंगे, ग्रेटर से इंटीजर से मुश्किल होगा इतने सारे हैं। तो ये एक हो गया पार्ट 1x प्लस 4x प्लस 9x गोज ऑन अप टू 10²x, और बाकी जो पार्ट बनेगा माइनस कॉमन लेके वो फ्रैक्शनल पार्ट है, 1x फ्रैक्शनल पार्ट का 1x फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ 4x गोज ऑन। अभी आपने एक्सपीरियंस हुआ किया होगा आपने कि ये जो पार्ट है ये सारा जीरो को अप्रोच करेगा, क्योंकि अब ये 0 टू 1 के बीच में है, सारे फ्रैक्शनल पार्ट 0 टू 1 के बीच में होंगे। ये है ये जो ये फ्रैक्शन होगा जो 0 से 1 के बीच में है, ऐसे ये भी फ्रैक्शन है, ये 0 से लेके 1 के बीच में होगा। ऐसे कितने फ्रैक्शन है, 10 फ्रैक्शन हैं ऐसे। तो पूरा सबका सम करेंगे, जो सम आएगा एस क्या देते हैं वो 0 से लेके 10 के बीच में होगा, राइट। और साथ में एक्स मल्टीप्लाई हो रहा है इसमें, देखो यहाँ साथ में जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो जब यहाँ से इफ आई ओपन दिस ब्रैकेट तो ये एक्स भी यहाँ मल्टीप्लाई होगा। तो ये एक पार्ट है के जो 0 से 10 के बीच में वेरी कर रहा है, एस से 0 से 10 के बीच में वेरी कर रहा है, साथ में एक्स है, ऐसे लिख लिया देखो आप इसको, वेर एस वेरीज फ्रॉम 0 टू 10 बट देर इज अ पार्ट विच इज अप्रोचिंग टू 0, तो दैट्स व्हाई दिस पार्ट इज 0। बाकी इसको सम करेंगे तो एक पहला 1 + 4 + 9, तो वो सम ऑफ द स्क्वायर्स आ जाएगा। ये फॉर्मूला होता है सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ द नेचुरल नंबर्स का, इसमें हमें 10 प्लग इन करना है, 10 × 11 × 21/6, और एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा ऐसे। तो ये आंसर आ गया आपका, ये मैंने 2 कैंसिल किया, 5, 3 यहाँ से कैंसिल किया, 7, सो 55 × 7 है 35, 3, 385, ये आंसर आ गया। तो इसमें मेन था कि आपको फ्रैक्शनल पार्ट के फॉर्म में लिखना है, ग्रेटर इंटीजर हटाने हैं, और ये मेरा ये 0 से 10 के बीच में वेरी कर रहा है, एक्स से मल्टीप्लाई हुआ वो 0 हो गया, यहाँ एक्स कैंसिल हो गया और सारा खाली नंबर्स ही रह गए, उनका सम किया आपने तो सम ऑफ द फर्स्ट 10 सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ फर्स्ट 10 नेचुरल नंबर्स है, वो हमने सम कर लिया। तो दिस इज क्वेश्चन बेस्ड ऑन कॉन्टिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी एंड इफ द काइंड ऑफ फंक्शन इज, तो इसमें हम लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे पहले, फिर राइट हैंड लिमिट निकालेंगे, फिर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव राइट हैंड डेरिवेटिव सारा चेक करना पड़ेगा। लेफ्ट हैंड लिमिट एट x = 0 इज एच अप्रोच इज 0, फॉर्मूला है मेरा f(0 − h) लिमिट एच अप्रोच इज 0 − h, रिप्लेस करना है h की जगह, x की जगह −h e^−1/h डिवाइडेड बाय 1 + e^−1/h। अब देखो आप ये पार्ट 0 अप्रोच कर रहा है, ये पार्ट भी 0 अप्रोच करेगा, बिकॉज एच अप्रोच इज 0 पे 1/h∞, ये −∞ e^−∞ इज 0। कैसे मैंने ऑब्जर्व किया है क्लास में भी देखा था हमने, ये पार्ट 0 अप्रोच कर रहा है डिनोमिनेटर, राइट, ये 1 है ऊपर, यहाँ पे माइनस भी है, तो ये 1/0 अप्रोच करता है इन्फिनिटी को, लेकिन माइनस भी है, तो e^−∞ बन रहा है। e^−∞ मतलब e^x के ग्राफ में देखोगे −∞ जाने का मतलब है 0 को अप्रोच कर रहा है। तो ये भी 0, ये भी 0, 1 + approaching 0, क्योंकि ये दोनों सेम ही एक्सप्रेशन है, तो आंसर 0 आ गया। राइट हैंड लिमिट चाहिए इसी में, मैं
मैंने क्या किया, एच की जगह माइनस एच कर दिया है यहाँ पे, क्योंकि राइट हैंड लिमिट है। फॉर्मूले में सिर्फ क्या हो जाता है, जीरो प्लस एच होगा फॉर्मूले में, लिमिट एच अप्रोच जीरो। सो आई जस्ट नीड टू रिप्लेस माइनस एच बाय एच, ये एच ई टू द पावर वन बाय एच ओवर वन प्लस ई टू द पावर वन बाय एच। अब ये लिमिट वर्कआउट करनी है, ये जीरो अप्रोच कर रहा है, ये इन्फिनिटी हो गया इस बार, क्यों माइनस साइन नहीं है, राइट ये बिकॉज एच अप्रोच इज जीरो। और आप देखेंगे सेम लॉजिक है, एच अप्रोच इज जीरो पे, ये अप्रोच इज जीरो है, ये वन है, ये इन्फिनिटी हो गया, ई टू द पावर इन्फिनिटी इज इन्फिनिटी। तो उसको मैं डिवाइड कर दूंगा इस एक्सप्रेशन से, एन एन डी को डिवाइड कर दूंगा। तो यहाँ एच आ गया, मतलब इसको मैं नीचे लेके जा रहा हूँ ऐसे, वन बाई ई टू द पावर वन बाय एच प्लस वन ऐसे आ गया, और ये इन्फिनिटी था, ये वन बाई इन्फिनिटी ज़ीरो हो जाएगा, तो न्यूमरेटर भी ज़ीरो है, अप्रोचिंग ज़ीरो प्लस वन ये बन रहा है, ज़ीरो हो गया। सो लेफ्ट हैंड लिमिट इज़ ज़ीरो, राइट हैंड लिमिट इज़ ज़ीरो, दोनों ज़ीरो हैं, तो फंक्शन कॉन्टीन्यूस हो गया। अब कॉन्टीन्यूस से चॉइस नहीं मैच कर रही थी, अब कॉन्टीन्यूस, अब ये आंसर भी तो हो सकता है कि डिफरेंशियल भी हो गया, डिफरेंशियबल भी हो गया ज़ीरो पे, कॉन्टीन्यूस बट नॉट डिफरेंशियबल, तो हमें डिफरेंशियबिलिटी भी चेक करनी है ज़ीरो पे। तो हमने लिमिट एच अप्रोच इज़ ज़ीरो फॉर्मूला लगाया, एफ ऑफ राइट पहले चेक कर रहे थे, ज़ीरो प्लस एच माइनस एफ ज़ीरो डिवाइडेड बाई एच, ये फॉर्मूला राइट हैंड डेरिवेटिव का। सो एच ई टू द पावर वन बाय एच माइनस ज़ीरो डिवाइड बाय एच डिवाइडेड बाय, सॉरी पूरा लिखना पड़ेगा, वन प्लस राइट फंक्शन फिर माइनस ज़ीरो डिवाइडेड बाय एच। तो ये एच कैंसिल हो गया, क्या बचा, ई टू द पावर वन बाय एच डिवाइड बाय वन प्लस ई टू द पावर वन बाय एच, ये इन्फिनिटी है, ये भी इन्फिनिटी है, इससे डिवाइड कर दिया मैंने, तो आंसर आ जाएगा वन, वन बाय वन, वन आंसर आ गया। अगर मैं लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव देखता हूँ तो मुझे यहाँ माइनस करना है, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस, अभी भी इस कैंसिल हो गया, हर जगह एच की जगह माइनस एच कर दिया, ये माइनस है, ये माइनस है। अब ये पार्ट ज़ीरो अप्रोच करता है, ये पार्ट ज़ीरो, तो वो ज़ीरो आ गया डेरिवेटिव, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव ज़ीरो, ज़ीरो ओवर वन प्लस ज़ीरो है, ज़ीरो आ गया। सो फंक्शन इज़ नॉन डिफरेंशियबल बिकॉज राइट हैंड डेरिवेटिव इज़ वन, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव इज़ ज़ीरो। तो किसी को अगर ये मुश्किल लग रहा है तो आपको थोड़ा सा रिवाइज़ करना पड़ेगा, कई सारे क्वेश्चन हमने ऐसे किए थे, तो मैंने जल्दी में किया क्योंकि मुझे क्लियरली ये पता है कि ई टू द पावर माइनस वन बाय एच है वो ज़ीरो अप्रोच कर रहा है, और ई टू द पावर वन बाय एच है इन्फिनिटी अप्रोच कर रहा है, और पता है कि इन्फिनिटी आता है तो उससे उस जो एक्सप्रेशन इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच करता है उससे डिवाइड कर देते हैं। तो ये सब चीज़ें हमने पढ़ी हुई हैं, तो उस तरह से हमने क्वेश्चन, थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग था, नॉट ईजी, बट जिस पढ़ा ऐसे हुआ हमने उस सबसे ईजी था, मतलब उस हिसाब से कर सकते थे आप। अब ये लिमिट एंड अप्रोच इन्फिनिटी है, बड़ा टिपिकल क्वेश्चन है, फॉर्मूला लगाएंगे डिनोमीटर में सम ऑफ द नेचुरल नंबर, सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ नेचुरल नंबर का फॉर्मूला, और न्यूमरेटर में फॉर्मूला लगेगा, ये देखो समीशन करना है। सब पैटर्न क्या बन रहा है, ये वन टू थ्री आर है ये, बाकी एन फर्स्ट टर्म में एन है तो एन माइनस आर प्लस वन, देखो ये हो गया। जब आर को ज़ीरो रिप्लेस करेंगे तो आर वेरीज फ्रॉम, आर को वन रिप्लेस करेंगे तो एन आ रहा है, टू रिप्लेस करेंगे एन माइनस वन आ रहा है, बन गया, मैच कर गया, वन टू एन, ये करना है हमें राइट, ये समीशन करना है। तो इसको समीशन करने के लिए मैं ऐसे लिख लेता हूँ उसको, मैं एन प्लस वन का समीशन अलग कर लिया हमने, एन प्लस वन इंटू आर माइनस समीशन आर स्क्वायर, आर वेरीज फ्रॉम वन टू एन डिवाइड बाय समीशन, डिनोमीटर में क्या, दोबारा वापस लिख रहा हूँ मैं, आर स्क्वायर आर वेरीज फ्रॉम वन टू एन, यही तो है डिनोमीटर में, सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ आर नेचुरल नंबर। तो बेटर है कि मैं इसको ईजी पड़ेगा देखना कैलकुलेशन, कि इसको मैं अलग ही कर लेता हूँ यहाँ से, इसको मैंने ये पार्ट अलग ही कर लिया, ये और ये सेम है देखो आप, तो स्प्लिट करके ये हो गया मेरा, टाइम बच जाएगा, एन प्लस वन कॉमन लिया यहाँ से मैंने, ये तो मेरा वन माइनस वन हो गया, अलग हो गया, स्प्लिट करेंगे तो ये मेरा पार्ट, मेरा ये पार्ट आएगा अभी, दूसरा पार्ट तो माइनस वन हो गया बिकॉज ये और ये सेम थे दोनों, ये माइनस वन हो गया, ये एन प्लस वन है, समीशन आर इज एन इंटू एन प्लस वन बाय टू, डिनोमीटर में सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ नेचुरल नंबर एन इंटू एन प्लस वन इंटू टू एन प्लस वन बाय सिक्स, यहाँ आ गया। आप सिम्प्लीफाई कर सकते हैं, एन प्लस वन से एन प्लस वन कैंसिल, ये टू ऊपर जाएगा, सिक्स ऊपर जाएगा, टू नीचे आएगा, थ्री आ गया, बचा मेरा अभी एन इंटू एन, एन भी कैंसिल हो गया, डिनोमीटर में बचा एन प्लस वन और यहाँ बचा टू एन प्लस वन, ये बचा है माइनस वन। तो लिमिट एंड अप्रोच इन्फिनिटी है, एन से डिवाइड कर दिया न्यूमरेटर डिनोमीटर को, तो वन प्लस वन बाय एन, एन से डिवाइड किया है, टू प्लस वन बाय एन, एन अप्रोच इन्फिनिटी पे, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो, अब न्यूमरेटर थ्री बाय टू माइनस वन आंसर आ गया, थ्री बाय टू
माइनस वन हाफ आंसर है। राइट तो हमने ये इम्पोर्टेंट था, इसको पहले जनरल टर्म लिखी हमने, इसकी पैटर्न देख के वन टू थ्री है तो आर आ गया, फिर फर्स्ट टर्म में एन है, सेकेंड टर्म में एन माइनस वन है, यहाँ ध्यान से लिखना है। तो इसको एन माइनस आर जल्दी में लिख देते हो गलत है, एन माइनस आर में जब आर को वन रिप्लेस करेंगे तो एन माइनस वन आ रहा है, मुझे एन चाहिए था तो प्लस वन ये लिखना पड़ेगा। ये जो पैटर्न है एन एन माइनस वन एन माइनस टू, उसका जनरल पैटर्न ये बन रहा है एन माइनस आर प्लस वन, चेक कर लेना चाहिए। आर को वन रिप्लेस करके एन आ रहा है, एन को टू रिप्लेस करके एन माइनस वन आ रहा है, ठीक है, फर्स्ट टर्म में एन, सेकेंड टर्म में एन माइनस वन, तो ये ध्यान रखना। इसके हमने एक और फंडा लगाया कि ये एन प्लस वन था यहाँ पे, और ये माइनस आर स्क्वायर है, और ये भी समीशन आर स्क्वायर है यहाँ पे, तो उसको कैलकुलेशन करके ये सारा कैंसिल ही हो गया, थोड़ा टाइम बच गया, सिंप्लीफिकेशन ईजी हो गई थोड़ी। सो दिस वॉज अ ट्रिकी क्वेश्चन, दिस वॉज नॉट ईजी डूइंग लिमिटेड टाइम टाइम कंस्ट्रेंट में। तो हमने क्या करते हैं, जब भी ऐसे क्वेश्चन में ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स आ रहा है, ठीक है, जब भी फ्रैक्शनल पार्ट आ रहा है तो मैंने उसे क्या उठा के लिखा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ माइनस एक्स को, इसको लिख लिया माइनस एक्स माइनस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ सॉरी ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ माइनस एक्स। बेसिक डेफिनेशन लगाइए कि फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स क्या होता है, एक्स माइनस ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स। तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ माइनस एक्स क्या होगा, एक्स की जगह माइनस एक्स कर दिया, एक्स की जगह माइनस एक्स डाल दिया। ये पहले तो मैंने फ्रैक्शनल पार्ट हटा के ऐसे लिख लिया इसको, राइट, फिर मैंने अगला फिर सिंप्लीफाई किया, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स है, ये माइनस टू एक्स आएगा, मैं राइट पे शिफ्ट कर दूंगा, राइट साइड पे ले जाऊंगा, तो रहेगा माइनस टू टाइम्स ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस एक्स इक्वल टू फाइव एक्स हो गया यहाँ पे। अभी दो ग्रेटेस्ट इंटीजर आ रहे हैं, हम ये प्रॉपर्टी यूज़ कर सकता हूँ मैं, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स प्लस ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू, ये माइनस वन होता है व्हेन एक्स इज नॉट इंटीजर, व्हेन एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर इट इज़ ज़ीरो। तो इसको मैं दो पार्ट में स्प्लिट कर लेता हूँ, देखो यार ईजी पड़ेगा ऐसे सॉल्व करना, कि ऐसे कर लो पहले, मतलब पहले मैंने ऐसे लिख लिया एक स्टेप कि मैंने माइनस टू ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स ऐड भी करा और माइनस और प्लस टू ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स किया, तो ये और ये मिलके थ्री ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स हो गया, और ये माइनस टू ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स है, इसके साथ कंबाइन करके माइनस टू कॉमन लेके यहाँ बचा मेरा ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स प्लस ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ माइनस, ऐसे लिख लिया मैंने। इसको मैं वन रिप्लेस करना चाहता हूँ, माइनस वन रिप्लेस करना चाहता हूँ, लेकिन जीरो भी हो सकता है बेस्ड ऑन इंटीजर। तो एक्स बिलोंग्स टू अगर मेरा इंटीजर है तो ये ज़ीरो हो गया, क्या बचा, थ्री ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स इक्वल टू फाइव एक्स, उसको अब ये एक्स इंटीजर है तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ इंटीजर इज सेम, इंटीजर है तो ये वन हो जाए, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स तो एक्स ही हो जाएगा ये, तो ये हो गया थ्री एक्स इक्वल टू फाइव एक्स, यहाँ से एक्स इक्वल टू जीरो आंसर आ गया। प्लगिंग करके भी चेक कर सकते हो, क्योंकि अगर इंटीजर ही कर दिया, इंटीजर का ग्रेटेस्ट इंटीजर सेम रहता है, ग्रेटेस्ट इंटीजर कैन नॉट चेंज इंटीजर, ये तो ये एक आंसर यहाँ से मिल गया एक्स इक्वल टू जीरो, वेर एक्स इज नॉट एन इंटीजर। तो फिर क्या होगा, फिर मुझे यहाँ इसको माइनस वन रिप्लेस करना पड़ेगा, थ्री ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स माइनस टू प्लस टू हो गया इक्वल टू फाइव एक्स। अब यहाँ पे आ गए, क्वेश्चन थोड़ा इन्वॉल्विंग चल रहा है देखो अब, तो इस ये अब इसको यहाँ से आंसर निकालने के लिए या तो केसेस बना सकते हैं आप एक्स जीरो टू वन में इस तरह से, तो या फिर आप ये भी कर सकते हैं कि आपने ये ऐसे लिख लिया ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स, जो भी आपका स्टाइल है, फाइव एक्स माइनस टू बाय थ्री, राइट। तो ये लिख के एक है कि आपने मल्टीपल मेथड है इसमें, आप एक ये कर लिया आपने कि आपने का मैंने ग्राफ से देख लिया, एक ग्राफ है स्ट्रेट लाइन ये वाला, x इक्वल टू ज़ीरो पे माइनस टू बाई थ्री है, वन रिप्लेस करके जब इसके किसका ग्राफ बना रहा हूँ मैं, तो ये x वन है तो y भी वन इस पॉइंट से पास करेगा, फिर टू रिप्लेस करेंगे तो दो पॉइंट से हो जाएगा, इसे देख लेते हैं, टू रिप्लेस करके एट बाई थ्री आ रहा है, मोर देन टू आ रहा है, यहाँ पे कहीं आएगा देखो, ये स्ट्रेट लाइन ऐसे पास कर रहे हैं ये, और ग्रेटेस्ट इंटीजर ऐसा ग्राफ बनाओगे ये बढ़ ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जाएगा, ऐसे निकल गया,
और ये माइनस वन है, ये ऐसे ग्राफ होता है। तो आप आइडियल हो गए, देखोगे आप इसमें पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये मिल रहा है हमें, यहाँ पे ये दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल रहे हैं, ये वन नहीं लेना हमें, रिजेक्ट, क्योंकि हमने ये ग्राफ बनाया कब, जब एक्स इज नॉट एन इंटीजर, इंटीजर नहीं आ सकता यहाँ से, एक्स नॉट इंटीजर के, क्योंकि उसको जब माइनस वन रिप्लेस किया था हमने यहाँ पे, एक्स इंटीजर नहीं है, इंटीजर आंसर वन आ रहा है, वो रिजेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ से दो आंसर आ रहे हैं, जीरो तीन आंसर हो गए। तो ग्राफ से एक तरीका ये होता है, अगर आपके ग्राफ से कंफर्टेबल नहीं है तो केसेस बना लो, एक्स बिटवीन जीरो एंड वन, जब ये वाला केस लेंगे तो ये जीरो हो गया, जीरो प्लस टू इक्वल टू फाइव एक्स, एक्स आ गया टू बाई फाइव, एक्स वन और टू के बीच में आएगा तो ये थ्री, थ्री प्लस टू इक्वल टू, ये एक्स इक्वल टू वन आता है उसको रिजेक्ट कर दिया हमने, टू और थ्री के बीच में देखते हैं तो ये सिक्स प्लस टू इक्वल टू फाइव एक्स है, एक्स एट बाई फाइव आ गया, इंटरवल में नहीं लाइक कर रहा, नहीं लाइक कर रहा, देखो अब ये नहीं लाइक कर रहा तो आगे भी लाइक नहीं करेंगे, तो ये ग्राफ ऐसे निकल गया, एक डिफरेंट डायरेक्शन में निकल गया। हाँ एक और देखना पड़ेगा पीछे जाके, माइनस वन टू जीरो में, माइनस वन टू जीरो प्लग इन करेंगे, ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हो जाता है, माइनस वन, तो माइनस थ्री प्लस टू इक्वल टू फाइव एक्स है ये, तो यहाँ से एक्स आ गया आपका माइनस वन बाई फाइव, तो यहाँ से लाइक कर रहा है इस इंटरवल में ये, और ये दो आंसर आए हैं देखो, और पीछे जाएंगे कोई आंसर नहीं मिलेगा, माइनस टू टू माइनस वन में, माइनस टू रिप्लेस करेंगे तो ये माइनस सिक्स प्लस टू इक्वल टू फाइव एक्स है, तो यहाँ से आंसर आता है माइनस फोर बाय फाइव, नहीं ये इंटरवल में नहीं लाइक कर रहा, तो ये नहीं कर रहा तो आगे भी नहीं करेंगे, तो ये कैसे बना के भी कर सकते हैं उस क्वेश्चन को, या फिर आप उसको एक तरीका थर्ड है इसका कि आपने ऐसे लिख के कर लिया इसको, थ्री ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स है प्लस टू, यहाँ भी आपने ऐसे लिखा फाइव एक्स माइनस फाइव ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स, फ्रैक्शनल पार्ट के फॉर्म में सॉरी ऐसे लिख लो, फाइव ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स प्लस फाइव फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, ये कंबाइन कर लिया आपने यहाँ पे, माइनस टू ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स प्लस टू इक्वल टू फाइव फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स लाई करता है जीरो से वन के बीच में, राइट, और फिर यहाँ पर रिप्लेस करके फाइव फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स लाई करेगा फाइव और जीरो के बीच में, फाइव जीरो फाइव के बीच में, इसकी वैल्यू रिप्लेस कर लिया आपने, टू माइनस टू ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स लाई करेगा जीरो फाइव के बीच में, इसके टू माइनस कर दिया माइनस टू, तो इस तरह से करके फिर आप देख लोगे कौन कौन से इंटीजर इस रेंज में लाई कर रहे हैं, सो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स की वैल्यू आ जाती है। तो ये मेथड भी है कि आपने यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स की फॉर्म में लिखा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स लाई करता है जीरो से वन के बीच में, फिर वो ग्रेटेस्ट इंटीजर के फॉर्म में रिप्लेस कर दिया, वो रिप्लेस करने के बाद जो यहाँ पे आगे फिनिश कर लेना कि यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स की रेंज आ जाती है, और ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स की रेंज आ रही है बिटवीन टू वैल्यूज, तो जो जो इंटीजर वैल्यूज आ जाती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स मेरा जीरो और फोर के बीच में आया, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स क्या हो सकता है, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, ये मतलब है। तो यहाँ से ये तरीका करने का, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स आ गया रिप्लेस करके फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स निकाल लोगे, हमें तो अगर निकालना ही नहीं है, सिर्फ नंबर ऑफ सॉल्यूशन देखने हैं। तो तीन मेथड हैं, तीनों में से कौन सा बेस्ट फिट हो, तीनों आपको जिसमें आप कंफर्टेबल हो वैसे कर सकते हो। वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, नंबर ऑफ पॉइंट्स ऑफ नॉन डिफरेंशियबिलिटी ऑफ दिस। अब मॉड फंक्शन जो होता है, मॉड एक्स है वो नॉन डिफरेंशियबल होता है, मतलब कॉर्नर, नॉन डिफरेंशियबिलिटी मीन्स कॉर्नर एक्स इक्वल टू जीरो पे, अपने क्रिटिकल पॉइंट पे जहाँ पे ये जीरो होता है, ऐसे मॉड ऑफ एक्स माइनस वन कहाँ नॉन डिफरेंशियबल होगा, वन के ऊपर, जहाँ पे ये यहाँ पे टर्न करता है, ये नॉन डिफरेंशियबिलिटी का पॉइंट है। तो यहाँ पे नॉन डिफरेंशियबिलिटी के पॉइंट, यहाँ से माइनस वन आ रहा है, यहाँ से जीरो आ रहा है, यहाँ से वन आ रहा है, थ्री पॉइंट्स ऑफ नॉन डिफरेंशियबिलिटी आ गए इस रेंज के अंदर, कुछ करना नहीं था इसके अंदर। सो दिस इज अ फंक्शनल इक्वेशन, वी हैव टू सॉल्व, फंक्शन निकालना है इसमें, प्रॉपर्टी गिवन है फंक्शन की, हमें फंक्शन निकालना है, साथ में डेरिवेटिव जीरो पे गिवन है। तो दो मेथड है, एक मेथड अगर आपने अभी नहीं किया, दूसरा मेथड भी देख लेते हैं। डेरिवेटिव ले लिया सीधा मैंने इसका विद रिस्पेक्ट टू एक्स, डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो एफ डैश एक्स प्लस वाई, फिर हमने इसको इंटू डेरिवेटिव ऑफ एक्स प्लस वाई है, एक्स का डेरिवेटिव वन, वाई का डेरिवेटिव जीरो, क्योंकि इसका डेरिवेटिव से मल्टीप्लाई भी करना है, वाई को कॉन्स्टेंट मान के, टेकिंग वाई कॉन्स्टेंट इक्वल टू, यहाँ भी डेरिवेटिव लिया मैंने, एफ एफ डैश एक्स हो गया, ये जीरो हो गया, प्लस यहाँ पे वाई हो गया, एक्स का इसका डेरिवेटिव एफ डैश एक्स विद रिस्पेक्ट टू एक्स लेना है, वाई कांस्टेंट है, जीरो हो गया, वाई कांस्टेंट ऐसे ही छोड़ दिया, एक्स का डेरिवेटिव वन, तो ये मैंने डेरिवेटिव ले लिया। अब इसके बाद क्या करना होता है मुझे, यहाँ से मतलब डेरिवेटिव में रिलेशनशिप निकालनी है, तो मैं कुछ यहाँ प्लग इन करना पड़ता है, मैंने मैंने पुट वाई इक्वल टू माइनस एक्स कर दिया,
आइडेंटिटी टाइप है इसमें, इट्स ट्रू फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई, आई पुट वाई इक्वल टू माइनस एक्स, ये एफ डैश जीरो बन जाएगा, ये एफ डैश एक्स है और ये वाई को माइनस एक्स, ये बन गया। तो यहाँ से एफ डैश एक्स आ गया मेरा, एफ डैश जीरो की माइनस थ्री, थ्री प्लस एक्स आ गया। इंटीग्रेट कर देंगे दोनों साइड को, ये एफ एक्स हो जाएगा, इसका इंटीग्रल थ्री का इंटीग्रल थ्री एक्स, एक्स का इंटीग्रल एक्स स्क्वायर बाय टू, और प्लस कॉन्स्टेंट भी आ सकता है। ये मेरा फंक्शन आ गया, अब मुझे सी निकालना है। तो अब इसमें प्लग इन कर लो आप ज़ीरो पे, अगर आप ज़ीरो पे देखोगे ज़ीरो प्लस ज़ीरो, एक्स को ज़ीरो वाई को ज़ीरो पुट कर दिया, एक्स ज़ीरो वाई ज़ीरो, तो यहाँ से आ गया मेरा एफ ज़ीरो प्लस एफ ज़ीरो प्लस ज़ीरो, तो एफ ज़ीरो इक्वल टू टू एफ ज़ीरो, एफ ज़ीरो ज़ीरो आ गया यहाँ से, राइट। तो एक्स इक्वल टू ज़ीरो पे वैल्यू ज़ीरो आ रही है, जब ज़ीरो प्लग इन करेंगे यहाँ पे, तो ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, ये सी है और ये ज़ीरो है, तो सी इक्वल टू ज़ीरो आ गया। तो ये मेरा एफ एक्स फंक्शन है, चॉइस मैच कर गई। अगर ये आपने मेथड नहीं पढ़ा है पहले, तो आप जो फर्स्ट डेरिवेटिव वाले मेथड से करते हैं, कि मैंने लिमिट एफ डैश एक्स की डेफिनेशन निकाली क्या होती है, लिमिट एच अप्रोच ज़ीरो एफ ऑफ एक्स प्लस एच माइनस एफ एक्स डिवाइडेड बाई एच, ये डेफिनेशन से शुरू कर सकते हो। ये क्या है, इसको मैं, मुझे फंक्शन की प्रॉपर्टी पता है, एफ ऑफ एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू एफ एक्स प्लस एफ वाई प्लस एक्स वाई, तो मैं वाई को एच रिप्लेस कर रहा हूँ, तो ये मेरा हो जाएगा, इसको मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे एफ एक्स प्लस एफ एच प्लस एक्स एच माइनस एफ एक्स डिवाइडेड बाई एच, ये कैंसिल हो गया, राइट। अब इसके दो पार्ट कर लिए, लिमिट एच अप्रोच ज़ीरो, एक है एफ एच बाय एच और एक में आ गया एक्स एच बाय एच, ये कैंसिल हो गया, यहाँ एक्स आ गया। अब ये मुझे निकालना है, ये निकालने के लिए मुझे क्या पता है, एफ डैश ज़ीरो थ्री पता है, मतलब एफ डैश ज़ीरो क्या हो गया, लिमिट एच अप्रोच ज़ीरो एफ ऑफ ज़ीरो प्लस एच माइनस एफ ज़ीरो डिवाइडेड बाई थ्री है, डिवाइडेड बाई सॉरी एच इक्वल टू थ्री। अब देखो हमें ये ज़ीरो पहले निकाला था हमने पिछले पार्ट में, ये ज़ीरो था, तो यहाँ से आ गया एफ एच बाई एच जो है लिमिट एच अप्रोच ज़ीरो वो थ्री है, ये थ्री यहाँ प्लग इन कर दिया मैंने, तो मेरा एफ डैश एक्स यहाँ इस तरीके से वही आ गया, थ्री प्लस एक्स आ गया जो वहाँ पहले आया था, थ्री प्लस एक्स, यहाँ भी थ्री प्लस एक्स आया था। देखो आप इंटीग्रेट किया था वो पार्ट सेम रहेगा, यहाँ भी थ्री प्लस एक्स आ गया। तो ये मेथड कर लो आपने फर्स्ट प्रिंसिपल से किया है, या आपने डायरेक्टली डिफरेंशिएट कर दिया, जो भी मतलब मेथड आपने किया एक ही मतलब है, फ़र्क नहीं दोनों में। नाउ दिस वाज वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, बट अगर पहले नहीं किया है तो आप थोड़ा एग्जाम में कंफ्यूज हो सकते हैं। हमें यहाँ पे मिनिमम वैल्यू ऑफ एन निकालनी है, इंटीजर निकालना है, चाहे इंटीजर ही निकालना है कि फाइनाइट हो जाए, वैसे तो कह गए या। तो यहाँ पे क्या करेंगे, एच अप्रोचेस ज़ीरो है, एक्स अप्रोचेस ज़ीरो है, तो मुझे एक्सपेंशन से देखूँ, यहाँ पर मैंने एक्सपेंशन साइन एक्स का डाला, एक्स माइनस एक्स क्यूब बाई थ्री फैक्टोरियल प्लस गोज ऑन, नेक्स्ट इज एक्स टू द पावर फाइव बाई फाइव फैक्टोरियल, और माइनस एक्स है, एक्सपेंशन साइन एक्स का डाल दिया, कॉस का एक्सपेंशन डालेंगे, वन माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू फैक्टोरियल प्लस एक्स टू द पावर फोर बाई फोर फैक्टोरियल माइनस वन है, यहाँ भी ऐसे ही करना है, कॉस का एक्सपेंशन डाला, वन माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू फैक्टोरियल गोज ऑन ई टू द पावर एक्स का, वन माइनस एक्स, वन प्लस एक्स बाय वन फैक्टोरियल प्लस एक्स स्क्वायर बाय टू फैक्टोरियल। अब ये तीन इंडिपेंडेंट पार्ट्स हैं, अब तीनों में लिमिटिंग वैल्यू फाइनाइट होनी चाहिए, तो ये एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, तो मिनिमम पावर एक्स क्यूब है यहाँ पे, ये वन से वन कैंसिल हुआ या मिनिमम पावर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे वन से वन कैंसिल हुआ, मिनिमम पावर एक्स है, तो लिमिटिंग वैल्यू मतलब इज़ अ फाइनाइट नॉन ज़ीरो है, ये ध्यान रखना है, लिमिटिंग वैल्यू नॉन ज़ीरो हो रही है, फाइनाइट भी होनी चाहिए और नॉन ज़ीरो भी होनी चाहिए, तो यहाँ पे एक्स क्यूब इसके नीचे होना ही होना चाहिए, तभी ये वैल्यू नॉन ज़ीरो फाइनाइट होगी, क्योंकि एक्स क्यूब कैंसिल होना चाहिए, एक्स क्यूब कॉमन लेके कैंसिल कर देंगे, आंसर माइनस वन बाई सिक्स आएगा, मतलब ये वाला पार्ट वन बाई सिक्स को अप्रोच करेगा, ऐसे ही इसकी मिनी ये एक्स स्क्वायर की टर्म है, तो यहाँ एक्स स्क्वायर होना ही चाहिए इसको फाइनाइट करने होने के लिए, और इसकी मिनिमम पावर एक्स है, तो यहाँ एक्स होना ही चाहिए, तो इसको एक्स चाहिए चाहिए, राइट, या इसको एक्स चाहिए, इसको एक्स स्क्वायर चाहिए पावर डिनोमीटर में, इसको चाहिए एक्स क्यूब, तभी ये फाइनाइट हो सकता है, तो ये एन की वैल्यू सिक्स होगी तभी फाइनाइट होगा, अगर एन सेवन हो जाएगा तो फिर तो इन्फिनिटी हो जाएगा, एन की वैल्यू कम भी नहीं होनी चाहिए, कम होगी तो ज़ीरो आंसर आ जाएगा, तो आंसर नॉन ज़ीरो तभी आ सकता है जब इसके नीचे एक्स क्यूब है
इसके नीचे एक्स क्यूब है, ये एक्स स्क्वायर होना चाहिए और ये एक्स होना चाहिए। तो फाइनल आंसर भी देख सकते हो क्या होगा, यहाँ एक्स क्यूब कॉमन लेके कैंसिल किया तो ये मेरा यहाँ से माइनस वन बाय सिक्स है, वन बाय माइनस वन बाय थ्री पर टू माइनस वन बाय सिक्स है, यहाँ से कैंसिल जरूरत नहीं है ऐसे लेंगे। इस तरह से देखोगे आंसर, एक्स स्क्वायर कॉमन लोगे तो ये माइनस हाफ है, यहाँ पर कैंसिल करेंगे तो ये माइनस वन आएगा, यहाँ से इस तरह से आंसर आएगा, नॉन जीरो आंसर आता है। लेकिन पावर मिनिमम एन की वैल्यू सिक्स होनी चाहिए तब ऐसे होगा। तो हमने तीनों को इंडिपेंडेंटली हैंडल कर लिया कि नीचे पावर क्या चाहिए इसकी हर एक्सप्रेशन के नीचे। नो एफ एक्स इज वन बाय मॉड एक्स है, फिर मॉड एक्स इज ग्रेटर देन हाफ, तो हमें मॉड का इतना सिग्निफिकेंस नहीं, हमें हाफ पे चाहिए थी। तो एक्स एक्स देखो माइनस हाफ और हाफ में डेफिनेशन जो है वो कौन सी है, वो यहाँ से आएगी ए प्लस बी एक्स स्क्वायर है, और एक्स ग्रेटर देन हाफ में डेफिनेशन ये वाली है वन बाय मॉड एक्स है, एक्स लिख सकते हैं उसको, मॉड एक्स को एक्स लिख सकते हैं बिकॉज ये एक्स पॉजिटिव है। तो ये मॉड का फंडा था ही नहीं दोनों तरफ, ये देखो ये हमें सिर्फ हाफ से मतलब था, इक्वल टू साइन कहाँ है, इक्वल टू साइन यहाँ है, ये डेफिनेशन है। अब ये गिवन है डिफरेंशियबल है एक्स इक्वल टू हाफ पे, तो पहले तो कॉन्टिन्यूस भी होना चाहिए तभी डिफरेंशियबल होगा। तो यहाँ पे हाफ पे लेफ्ट हैंड लिमिट क्या है, डायरेक्ट रिप्लेसमेंट करके लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ रही है, हाफ पे हाफ रिप्लेस कर दिया ए प्लस बी बाय फोर आ रही है, राइट हैंड लिमिट हाफ पे क्या आ रही है टू आ रही है, हाफ रिप्लेस करेंगे यहाँ पे राइट साइड पे तो एक्स की जगह हाफ रिप्लेस किया टू आ गया, इक्वेट करा ए प्लस बी बाय फोर इक्वल्स टू टू, एक इक्वेशन ये आ गई। दूसरी इक्वेशन हमें निकलेगी यहाँ से डिफ्रेंशिएट करके, इसका डेरिवेटिव लिया हमने राइट लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, डायरेक्टली डेफिनेशन को डिफ्रेंशिएट कर दिया हमने, पढ़ा था एक क्लास में ए प्लस बी एक्स स्क्वायर को डिफ्रेंशिएट कर दिया और फिर एक्स को हाफ रिप्लेस कर देंगे, तो ये आ जाता है टू बी एक्स, और एक्स को हाफ रिप्लेस किया तो बी आ रहा है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बी है, राइट हैंड डेरिवेटिव यहाँ से माइनस वन बाई एक्स स्क्वायर करके डिफ्रेंशिएट करके एक्स को हाफ रिप्लेस करेंगे तो माइनस फोर आ रहा है, बी माइनस फोर सीधा आ गया, और बी को माइनस फोर प्लग इन किया तो ए थ्री आ गया। तो मोर देन वन चॉइस था इसमें, और ये भी देख सकते हैं दोनों का सम माइनस वन है, ये भी करेक्ट है, तीन ऑप्शन करेक्ट आ गया इसमें। नाउ दिस इज क्वेश्चन नंबर 18, लोकस ऑफ अ पॉइंट ए कॉमा बी फॉर विच दिस फंक्शन इज कॉन्टिन्यूस एट एक्स इक्वल टू वन बट डिसकॉन्टिन्यूस एट एक्स इक्वल टू, इट वॉज कन्फ्यूजिंग था, वन पे कॉन्टिन्यूस है टू पे डिसकॉन्टिन्यूस है। तो वन पे जो कॉन्टिन्यूस है तो अब देखो कि हमने लेफ्ट हैंड लिमिट वन पे क्या है प्लग इन करके लेफ्ट साइड पे ए माइनस बी है, राइट हैंड लिमिट वन पे क्या है प्लग इन करके वन पे थ्री है, तो इसका लोकस निकालना है तो एक्स को ए ले लिया और वाई को बी, तो यहाँ प्लग इन करके एक्स माइनस वाई को थ्री लोकस तो आ गया कॉन्टिन्यूटी लेके, ये तो हमें पता नहीं क्यों जरूरत नहीं है क्यों दिया हुआ है। अब हमें हाँ अच्छा इसके लिए दिया हुआ है टू पे डिसकॉन्टिन्यूस है टू है, सॉरी डिसकॉन्टिन्यूस है टू है, तो टू की जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो यहाँ प्लग इन कर दिया टू, लेफ्ट हैंड लिमिट एट टू इज सिक्स, राइट हैंड लिमिट टू पे यहाँ टू प्लग इन कर दिया तो फोर बी माइनस ए है, तो फोर बी माइनस ए शुड नॉट बी इक्वल टू सिक्स, ये मतलब है, ये ध्यान रखना है हमें, ये नहीं टू होना चाहिए, मतलब साथ में फोर फोर वाई माइनस एक्स शुड नॉट बी इक्वल टू सिक्स, ये नहीं होना चाहिए कि जो भी मतलब जो भी लोकस के पॉइंट्स हैं इसको सेटिस्फाई नहीं करने चाहिए, इसको करने चाहिए। अब ये स्ट्रेट लाइन है पासिंग थ्रू पॉइंट, एक्स को थ्री और वाई को जीरो डालेंगे सेटिस्फाई कर रही है, चॉइस मैच कर रही है, स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू पॉइंट दिस, यस स्ट्रेट लाइन है ये आंसर है, यस। फिर स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू पॉइंट सिक्स कॉमा थ्री, तो ये सिक्स कॉमा थ्री सेटिस्फाई तो कर रहा है इसको, एक्स सिक्स तो वाई थ्री सिक्स में, लेकिन इसको सेटिस्फाई तो नहीं कर रहा कहीं, सिक्स सिक्स कॉमा थ्री एक्स सिक्स वाई थ्री, या सर इसको भी इसको सेटिस्फाई कर गया, इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है एक्चुअली सिक्स कॉमा थ्री, तो सिक्स कॉमा थ्री हमें ये है, अगर दो लाइन है इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन सिक्स कॉमा थ्री है, हमें ये लोकस है पता है, लेकिन उस लोकस पे से ये पॉइंट हटाना पड़ेगा, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को हटाना पड़ेगा दोनों के, ये इस पर कोई भी पॉइंट लाई कर रहा है वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है जो इस ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है इसको नहीं करना चाहिए, तो जो दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन सिक्स कॉमा थ्री है उसको हटाना पड़ेगा। स्ट्रेट लाइन पासिंग टू थ्री कॉमा सिक्स, थ्री कॉमा सिक्स तो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है इसको, एक्स ये लाइन लोकस ये है बिल्कुल ठीक है एक्सक्लूडिंग द पॉइंट सिक्स कॉमा थ्री, अभी देखा है हमने यस, क्योंकि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है सिक्स कॉमा थ्री, और कोई भी पॉइंट इसको इस पे लाई कर रहा है, इस वाले पे लाई कर रहा है तो हटाना है, सिक्स कॉमा थ्री इस पे लाई कर रहा है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है सिक्स कॉमा थ्री दोनों लाइन्स का, उसको हटाना पड़ेगा, वो हमने हटा दिया। तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, नॉट ईजी आई वुड से,
इन लिमिटेड टाइम में करना, एफ एक्स इक्वल टू दिस, अब चॉइस आइडेंटिफाई करनी है, तो ये इसका बेस्ट तरीका है, एफ एक्स को एक्सपेंड करो। एफ एक्स क्या है यहाँ पे, ए नॉट के को ज़ीरो रिप्लेस किया तो प्लस ए वन मॉड ऑफ एक्स की पावर वन है, देन ए टू मॉड ऑफ एक्स का स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर हो जाता है, ए थ्री मॉड ऑफ एक्स का क्यूब, ए फोर एक्स टू द पावर फोर गोज ऑन। अभी क्वेश्चन देखने में मुश्किल लग रहा है नहीं, कॉन्टिन्यूस एट एक्स इक्वल टू जीरो फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ आई, यस सारा ईच एंड एवरी पार्ट इज कॉन्टिन्यूस, सम ऑफ कॉन्टिन्यूस फंक्शन इज अ कॉन्टिन्यूस फंक्शन, सारे ईच एंड एवरी पार्ट कॉन्टिन्यूस है तो कॉन्टिन्यूस हो गया। डिफरेंशियबल एट जीरो फॉर ऑल दिस, ये गलत है क्योंकि मॉड आ गया एक्स इक्वल टू जीरो पे, ये पार्ट नॉन डिफरेंशियबल है, ये नॉन डिफरेंशियबल है, ये सारे फंक्शन नॉन डिफरेंशियबल होंगे जो जिनमें मॉड एक्स आ रहा है वो नॉन डिफरेंशियबल है, तो हर यू नो हर कोफिशिएंट पे नॉन डिफरेंशियबल, डिफरेंशियबल होगा जीरो पर ट्रू नहीं है, लेकिन सी चॉइस करेक्ट है, वो कह रहा है कि डिफरेंशियबल होगा अगर ये सारे ऑड कोफिशिएंट जीरो हो जाएं, सारा मॉड की टर्म जीरो हो जाएं, सारे कोफिशिएंट जीरो हो गए मतलब मॉड हट गया हर जगह से, अगर मॉड हट जाएगा डिफरेंशियबल हो गया जीरो पे। डिफरेंशियबल एट एक्स इक्वल टू वन, यस जीरो पे मॉड सिर्फ जीरो पे तंग कर रहा है, अगर जीरो हट जाए तो मॉड है ही नहीं, मॉड तो हटा ही सकते हैं, एक्स इक्वल टू वन के अराउंड तो मॉड हट जाएगा बिकॉज एक्स इज पॉजिटिव, तो एक मॉड हटा दिए, मॉड हट जाएंगे सारे तो फंक्शन पॉलिनॉमियल बन गया, ये डिफरेंशियबल फॉर ऑल वैल्यूज ऑफ एक्स हो गया, ये भी करेक्ट हो गया, वन पे डिफरेंशियबल है, वन से कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, जीरो की प्रॉब्लम थी। नाउ दिस वाज फोर डिफरेंट पार्ट्स वी हैव टू चेक, और पहले भी आपने किया होगा, ये जो पार्ट है इसका ए वाला पार्ट देखेंगे, ये वाला, ये तो हम पता ही होना चाहिए आपको, एकदम ईजी नहीं है अगर पता नहीं है करना, मॉड साइन एक्स प्लस मॉड कॉस एक्स जो होता है ये लाइक करता है वन और रूट टू के बीच में, या ऐसे है कि मॉड साइन एक्स का ग्राफ ऐसे जाता है मेरा, मॉड कॉस एक्स ऐसे जाता है, अगर दोनों को हम ऐड करते हैं तो मेरा यहाँ पे देखो पीरियोडिक फंक्शन है विद पीरियड पाई बाय टू होता है, वो इस तरह ग्राफ बनता है, यह है मॉड साइन एक्स प्लस मॉड कॉस एक्स से पीरियोडिक फंक्शन विद पीरियड पाई बाय टू ऐसे चल रहा है, तो ऐसे इतना इजी नहीं निकालना है ऐसे इसकी, अब देखो ये आता है रूट टू और ये वन है, तो इसकी रेंज वन टू रूट टू के बीच में आ रही है, पता ही होना चाहिए पहले, ये वन ये तो मुश्किल है क्वेश्चन फिर आपके लिए, ये पता नहीं है पहले, तो अब ग्रेटेस्ट इंटीजर लिया है इसका मैंने, तो ये वन और रूट टू के बीच में लाई कर रहा है, बिटवीन वन एंड टू लाई कर रहा है, अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर ले लिया तो ये वैल्यू वन हो जाएगी, तो बेसिकली ये वन ही है, ये तो पूछ रहे हैं कि जी एक्स दो आइडेंटिकल फंक्शन है, ऑफकोर्स आइडेंटिकल है, ये भी वन है ये भी वन है दोनों वन है। अब ये जो फंक्शन था वो ऑड फंक्शन है, ये होता ही ऑड फंक्शन है, पता होना चाहिए, एक्स की जगह माइनस एक्स करेंगे क्या होगा, पहले आपने इससे याद आता ये सेम ही रहेगा, यहाँ माइनस एक्स आ गया एक्स की जगह माइनस एक्स करने से, इसको फिर मैं रैशनलाइज कर देता हूँ, उसको मैं ये रूट ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वन माइनस एक्स है मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया रूट ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वन प्लस एक्स है, मल्टीप्लाई भी किया और डिवाइड भी कर दिया, ये वन बन जाएगा। देखो आप मैं ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी का फॉर्मूला लगाता हूँ, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, सो न्यूमरेटर का एक्सप्रेशन है वो बन गया एक्स स्क्वायर प्लस वन माइनस एक्स स्क्वायर, वन ही बन गया वो, और ये रह गया रूट ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वन प्लस एक्स। तो अगर पहले कभी नहीं किया तो नहीं कर सकते इतनी इजीली, पहले किया होना चाहिए इस तरह से, ये मेरा बना लॉग ऑफ वन डिवाइड बाई रूट ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वन प्लस एक्स। अब मैं इसको न्यूमरेटर में ले आता हूँ पावर माइनस वन करके, और ये माइनस वन लॉग के बाहर आ जाएगा, तो अब देखो ऑड फंक्शन हो गया, जो एक्स की जगह माइनस एक्स एक्सपेरिया था हमने माइनस बबल आउट होकर बाहर आ गया, देखो ये आ गया माइनस एफ एक्स। तो हम श्योर आपने किया क्लास में, तो हमने इस तरह से किया था क्वेश्चन, तो ये वही है इस तरह से कि लॉग जब भी इस तरह से याद हो जाएगा आपको कि ये आएगा तो पक्का वो ऑड फंक्शन होता है, कि एक्स की जगह माइनस एक्स करेंगे रैशनलाइज करेंगे तो जो ये एक्सप्रेशन है डिनोमीटर में चला जाता है और फिर उसको माइनस वन को बाहर पुल आउट कर लेते हैं, ये गलत हो गया, ये करेक्ट है तो ये गलत हो गया। अब ये हमने पहले भी किया था क्विज में, किया था वाला क्वेश्चन कि यहाँ पे अगर लिमिट एक्स अप्रोचेस जीरो है, ये तो साइन एक्स पे एक्स होता है राइट, ये अप्रोच करता है वन को लेकिन वन से कम रह के, बात की थी हमने तो मैं रिपीट नहीं करूँगा, पढ़ा हुआ हमने, ये वन को अप्रोच करता है वन से कम रह के राइट। अगर आप भी लेफ्ट और राइट देखेंगे, यहाँ पे राइट एंड लिमिट देखेंगे तो ये साइन एच पे, क्योंकि वैसे भी देख लो लेफ्ट राइट की ज़रूरत नहीं है इसमें, कि अगर आप ये जो एक्सप्रेशन है ये वन को अप्रोच कर रहा है वन से कम रह के और ये एम है,
क्यों? क्योंकि साइन एक्स कम होता है वन से, न्यूमरेटर कम है डिनोमिनेटर से, ऐसे है साइन एक्स इज लेस देन एक्स है, दैट इज़ वाई साइन एक्स बाई एक्स लेस देन वन है, वन से कम है, वन को अप्रोच कर रहा है, टेम्पलेट है हमारी, फॉर्मूला है साइन एक्स बाई एक्स अप्रोच इज वन, लेकिन वन को वन से कम लेके अप्रोच कर रहा है, तो ये एम माइनस हो गया। जब ग्रेटेस्ट इंटीजर लेंगे तो एम माइनस वन हो जाएगा पीछे वाला इंटीजर। ये ऑप्शन करेक्ट थी राइट। तो एक बार जो भी आपको लग रहा है क्वेश्चन पर, अब वीडियो आप यहाँ तक पहुँच गए, वीडियो आपने देख ली है, तो एक बार उन क्वेश्चनों को दोबारा खुद से करके देखो जो वीडियो से भी आपने समझे हैं इसके अंदर, और एक नहीं दो तीन दिन बाद करके देखो कि अगली बार सेम आइडिया पे क्वेश्चन आएगा तो आप कर पाओगे राइट। कई चीज़ें सीखने की थी इसमें, पाँच छः क्वेश्चन ऐसे थे जो लर्निंग वाले क्वेश्चन थे, तो उनको मार्क करके दो तीन दिन बाद सॉल्व करो।